हे गाइस, मेरा भाई नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme P1 एंड P1 Pro 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू यूज़ साउंड प्रॉब्लम, साउंड सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड कुछ इशू है, जैसे कि आपके फ़ोन में गाइस आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, तो गाइस आप कैसे है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो गाइस यहाँ पे आप पहले तो साउंड मोड के ऑप्शन पे जाइएगा एंड यहाँ पे आप रिंगिंग वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद गाइस यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड अलार्म वालों को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, फुल यहाँ से आप बढ़ा दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में टोन सेट नहीं होगी तो आप सेट कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा। तो गाइस आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।